तो क्या एल्वोलाई डिजीज है? यस। प्रोसेस दैट फिल्ड एल्वोलाई विद फ्लूइड रिजल्ट इन क्रैकल्स, यस। फ्लूइड भर दो या फाइब्रोसिस कर दो। डिफरेंशिएट कैसे करोगे? ईगोफोनी से। न्यूमोनिया में ईगोफोनी प्रेजेंट होता है, यस। फाइब्रोसिस वालों में एब्सेंट है। रोंकाई आर मैनिफेस्टेशन ऑब्स्ट्रक्शन ऑफ द मीडियम साइज, यस। तो अब आगे देखेंगे रोंकाई क्या था, मीडियम साइज का था, देखा था अपन ने। एक बार और देखो, यहाँ पे लिखा हुआ था, देखो सबसे ऊपर कि सबसे ऊपर क्या बताया था, सबसे ऊपर रोंकाई ही बताया था। एक बार रोंकाई ऑब्स्ट्रक्शन ऑफ द मीडियम साइज, देखो लिखा है रोंकाई मीडियम साइज। एक्यूट में देखा था ब्रोंकाइटिस, क्रोनिक में देखा था सीओपीडी, यस। तो ये भी सही हो गया। अब अपन वापस से देखते हैं नाउ, और क्या है? सी ऑप्शन, क्रैकल्स इन पल्मोनरी एडिमा, यस। तो पल्मोनरी एडिमा में तो होता है, पर मोर कॉमन कहाँ पे होता है? यस, मोर कॉमन कहाँ पे होता है? सो इन्होंने बोला कि ये अपेक्स पे होता है। क्या ये अपेक्स पे होता है? कमेंट में लिखेंगे यस। क्या क्रैकल्स अपेक्स पे होते हैं? तो ये तो गलत हो गया ना, क्या बता रहे हैं अपन? एल्वोलाई, एल्वोलाई क्या होता है? बेस पर। तो कहाँ मिलेगा? बेस पर। तो इसका क्या आंसर जाना चाहिए? एक बार कमेंट में जरूर बताएंगे। नाउ यस, सो ये था स्मॉल बाइट। और आज का जो टेस्ट एंड डिस्कशन का टॉपिक है ऑक्यूपेशनल हेल्थ, उसकी डीपीपी आपको व्हाट्सएप ग्रुप पे मिल जाएगी। टेस्ट एंड डिस्कशन का 30 टू 50 एमसीक्यू का टेस्ट भी मैक्सिमाइज योर पोटेंशियल कोर्स के पीएसएम सेक्शन में मिल जाएगा। जस्ट इवनिंग में 7 PM पर अपन लाइव टेस्ट एंड डिस्कशन रखेंगे।